जटाटवी गलज्जल प्रवाह पाविपस्थले गले वलम्ब्य लम्बिताम्भुजङ्ग तुङ्गमालिका डमड्डमड्डमड्डमन्निनादवड्डमर्वयं चकार चण्डताण्डवं तनोतु नः शिवः शिवम्। जिनकी सघन जटारूपी वन से निकलती हुई गंगा जी की धाराओं ने उनके कंठ यानी गले के प्रदेश को पवित्र कर दिया है, जिनके गले में सांपों की लंबी और ऊंची मालाएं लटक रही हैं और जो अपने डमरू से डम डम की ध्वनि निकालते हुए प्रचंड तांडव नृत्य कर रहे हैं, वे भगवान शिव हमारे कल्याण का विस्तार करें यानी हमें शुभ फल प्रदान करें। जटाकटाह संभ्रमं भ्रमन्निलिम्प निर्झरी विलोलवीचिवल्लरी विराजमान मूर्धनि धगद्धगद्धगज्ज्वलल्ललाटपट्ट पावके किशोर चंद्रशेखरे रति प्रतिक्षणं मम। जिनकी जटाओं के कटाह यानी घेरे में वेग से घूमती हुई गंगा जी की चंचल लहरें उनके मस्तक पर लहरा रही हैं, जिनके ललाट यानी माथे की अग्नि धग धग प्रज्वलित हो रही है और जिनके मस्तक पर बाल चंद्रमा यानी द्वितीय का चांद सुशोभित है, उन भगवान शिव में मेरी निरंतर प्रीति बनी रहे। धराधरेन्द्र नंदिनी विलास बंधु बंधुर स्फुरद्दिगंत संतति प्रमोदमान मानसे कृपा कटाक्ष धोरणे निरुद्ध दुर्धरापदि क्वचिद् दिगंबरे मनो विनोद में तु वस्तुनि। जो पर्वतराज सुता यानी माता पार्वती जी के विलासपूर्ण कटाक्षों से आनंदित मन वाले हैं, जिनकी कृपा दृष्टि मात्र से बड़ी आपदाएं रुक जाती हैं, ऐसे उन दिगंबर शिव के तत्व में मेरा मन सदा आनंदित रहे। जटाभुजंग पिंगल स्फुरत्पणामणि प्रभा कदम्ब कुंकुमद्रव प्रलिप्त दिग्वधूमुखे मदान्द सिन्दूरस्फुरत्वगुत्तरीय मेदुरे मनोविनोदमद्भुतं बिभर्तु भूतभर्तरि। जिनकी जटाओं में लिपटे हुए सर्पों के फणों की मणियों का प्रकाश चारों दिशाओं को केसर के लेप के समान चमका रहा है और जिन्होंने मदमत्त हाथी की खाल को ओढ़ा हुआ है, उन समस्त भूतों के स्वामी भूतनाथ में मेरा मन अद्भुत संतोष प्राप्त करे। सहस्रलोचन प्रभृत्य शेषलेख शेखर प्रसून धूलि धोरणी विधूसरांघि पीठ भुजंग राजमालया निबद्ध जाट चूटकः श्रिये चिराय जायतां चकोर बंधु शेखरः। इंद्र आदि देवताओं के मुकुटों पर लगे फूलों की धूल से जिनके चरण कमलों की वेदी धूसरित यानी धूल भरी हो गई है, जिन्होंने शेष नाग को अपनी जटाओं में माला की तरह गूंथ रखा है, वे चंद्रमा को धारण करने वाले शिव हमें चिरकाल के लिए समृद्धि प्रदान करें। ललाट चत्वरज्वल धनंजय स्फुलिंगभा निपीत पंचसायकं नमन्निलिम्पनायकं सुधामयूखलेखया विराजमान शेखरं महाकपालि संपदे शिरोजटालमस्तु नः। जिन्होंने अपने ललाट की अग्नि की चिंगारी से कामदेव को भस्म कर दिया था, जिन्हें देवराज इंद्र प्रणाम करते हैं और जो चंद्रमा की शीतल किरणों से सुशोभित हैं, वे जटाधारी महाकपाली हमारे लिए अक्षय संपत्ति के कारक बने।
कराल भाल पट्टिका धगद धगद धगज्ज्वल धनञ्जयाहुति कृत प्रचण्ड पंचसायके धराधरेन्द्र नन्दिनी कुचाग्र चित्रपत्रक प्रकल्पनैक शिल्पिनी त्रिलोचने रतिर्मम। जिन्होंने अपने विशाल मस्तक पर धधकती हुई अग्नि में कामदेव की आहुति दे दी और जो पार्वती जी के स्तनों पर चित्रकारी करने वाली एकमात्र शिल्पी हैं, उन त्रिलोचन शिव में मेरी अटूट भक्ति हो। नवीन मेघ मंडली निरुद्ध दुर्धर स्फुरत कुहू निशीथिनी तमः प्रबंध बद्ध कंधर निलिम्प निर्झरी धरस्तनोतु कृत्ति सिंधुर कला निधान बंधुरः श्रियं जगद्धुरंधरः। जिनका कंठ नवीन बादलों से घिरी हुई अमावस्या की आधी रात के समान काला है, जो गंगा जी को धारण करते हैं और जो गज चर्म यानी हाथी की खाल पहनने वाले संसार के आधार स्तंभ हैं, वे चंद्रमा रूपी निधि के स्वामी हमारा कल्याण करें। प्रफुल्ल नील पंकज प्रपंच कालिम प्रभा वलंबि कंठ कंदली रुचि प्रबद्ध कंधरम स्मरच्छिदं पुरच्छिदं भवच्छिदं मखच्छिदं गजच्छिदान्धकच्छिदं तमन्तकच्छिदं भजे। जिनके कंठ की आभा खिले हुए नील कमल की श्यामलता जैसी है, जिन्होंने कामदेव, त्रिपुर, संसार के बंधन, दक्ष के यज्ञ, गजासुर, अंधकासुर और यमराज यानी अंतक का मर्दन किया है, मैं उन शिव का भजन करता हूँ। अखर्व सर्व मंगला कला कदम्ब मंजरी रस प्रवाह माधुरी विजृंभणा मधुव्रतम स्मरांतकम पुरांतकम भवांतकम मखांतकम गजांतकांधकांतकम तमंतकांतकम भजे। जो माता पार्वती जी की कलाओं रूपी मंजरियों के रस का पान करने वाले भ्रमर के समान है, जो कामदेव, त्रिपुर, भवबंधन, यज्ञ, गजासुर, अंधकासुर और काल का भी नाश करने वाले हैं, मैं उन शिव को भजता हूँ। जयद्वद भ्रविभ्रम भ्रमद्भुजङ्गमश्वस द्विनिर्गमत्क्रमस्फुरत् कराल भाल हव्यवान् धिमिद्धिमिद्धिमिध्वनन् मृदङ्गतुङ्गमङ्गल ध्वनिक्रम प्रवर्तित प्रचण्ड ताण्डवः शिवः। जिनके मस्तक पर फुफकारते हुए सर्पों के वेग से अग्नि और भी तीव्र हो रही है और मृदंग की धिम धिम मंगल ध्वनि के साथ जो प्रचंड तांडव नृत्य कर रहे हैं, उन भगवान शिव की जय हो। दृशद्विचित्र तल्पयोर्भुजङ्गमौक्तिकस्रजोर् गरिष्ठ रत्नलोष्ठयोः सुहृद्विपक्ष पक्षयोः तृणारविन्द चक्षयोः प्रजामही महेन्द्रयो समप्रवृत्तिकः कदा सदा शिवं भजाम्यहम्। पत्थर और सुंदर पलंग की सेज में, सांप और मोती के हार में, बहुमूल्य रत्न और मिट्टी के ढेले में, मित्र और शत्रु में, घास का तिनका और कमल नयन में, प्रजा और राजा में समान भाव रखता हुआ मैं भला कब भगवान सदाशिव की वंदना कर सकूंगा। कदा निलिम्प निर्झरी निकुंज कोटरे वसन विमुक्त दुर्मतिः सदा शिरस्थमंजलिं वहन विलोल लोल लोचनो ललाम भाल लग्नकः शिवेति मंत्रमुच्चरन् कदा सुखी भवाम्यहम्। अहो, मैं कब भला गंगा के तट पर झुरमुटों में वास करता हुआ अपनी सारी दुर्मति से मुक्त होकर सिर पर हाथ जोड़कर डबडबाई हुई चंचल आंखों से भगवान शिव के सुंदर ललाट में
दत्तचित्त होकर शिव शिव का मंत्र उच्चार करता हुआ मैं कब सुखी होऊंगा। निलिम्पनाथ नागरी कदम्ब मौलि मल्लिका निगुम्फ निर्झरक्षरन् मधुस्मिका मनोहरः तनोतु मे मनोमुदं विनोदिनी महर्निशं परिश्रयः परं पदं तदङ्गजत्रिशाञ्चयः। देवताओं के राजा इंद्र की नगरी की ललनाओं के सिरों पर गुथी हुई जूही फूल की माला से अनवरत झरना के समान झरता हुआ तथा उन ललनाओं की मधुर मुस्कान के समान मनोहर शिव के अंग की आभा का समूह हमारे मन में आनंद फैलाए, हमें परम ऐश्वर्य तथा परम पद की प्राप्ति को प्रशस्त करे। प्रचंड वाणवानल प्रभा शुभ प्रचारिणी महाष्ट सिद्धि कामिनी जना बहुत जल्पन विमुक्त वामलोचना विवाह कालिक ध्वनि शिवेति मंत्रमुच्चरन् कदा सुखी भवाम्यहम्। समुद्र की भयंकर अग्नि के समान विनाशकारिणी अणिमा आदि अष्ट सिद्धि रूपी ललनाओं के विलास के शब्द तथा प्रशस्त सुर सुंदरियों के साथ विवाह के समय की मधुर ध्वनि के समान शिव शिव यह आनंददायक मंत्र का उच्चारण करता हुआ मैं भला कब सुखी होऊंगा। इमं हि नित्यमेव मुक्तमुत्तमोत्तमं स्तवं पठन् स्मरन् ब्रुवन्नरो विशुद्धिमेति सन्ततं हरे गुरौ सुभक्तिमाशुयाति नान्यथा गतिं विमोहनं हि देहिनां सुशंकरस्य चिन्तनम्। इस उत्तमोत्तम स्तुति को पढ़ते हुए स्मरण करते हुए बोलते हुए मनुष्य निरंतर पाप रहित हो जाता है। श्रेष्ठ भगवान शंकर की भक्ति शीघ्र ही प्राप्त हो जाती है। दूसरे प्रकार से वे मोक्ष प्राप्त नहीं कर सकते हैं, क्योंकि शरीरधारियों के लिए भगवान शंकर का चिंतन शोकों का नाश करने वाला है। पूजावसान समये दशवक्त्र गीतं यः शंभु पूजन परम पठति प्रदोषे तस्य स्थिरां रथ गजेन्द्र तुरंग युक्तां लक्ष्मी सदैव सुमुखिं प्रददाति शंभुः। सायंकाल में पूजा की समाप्ति के समय रावण विरचित इस शंकर की पूजा विषयक स्तोत्र का पाठ जो करते हैं उनकी लक्ष्मी सदा हाथी घोड़ा रथ आदि के साथ स्थिर रहती है तथा भगवान शंकर उन्हें सुंदर संपत्ति प्रदान करते हैं। नमः पार्वती पतये हर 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 महादेव।